हेलो गाइस, देखो हमारे न्यू डिश। आप ये रेसिपी कर सकते हो ट्राई। किटकैट शेक में आइसक्रीम फ्री वाली। ये वाली तो दिखा। आए कितने गंदे लोग पी गए। ऐसे नहीं बोलना किसकी वजह से करनी, किसकी वजह से नहीं। अरे तू हो जा, जब पेमेंट करके आ जाओ करके आओ। कौन देगा? चलिए जा पेमेंट। याद में चला गया, ये नहीं उधर चला गया वो। मैं रिक्शा लेके आती हूँ, आपकी मैं रिक्शा आपको मिलेगा नहीं, आपसे लूट लेगा आपको वो। नहीं, कम लूट में ले। लेके आओ। देखो वो जा दिया। मैं देख के मैं पकड़ लूंगी, आप टेंशन मत।